इंडियन टीवी न्यूज, देश का तेजी से बढ़ता न्यूज नेटवर्क। नगर परिषद बकहो में सफाई कर्मचारी अधिकारियों से बात करने के लिए दर दर भटक रहे हैं कि सर हमारा आप पेमेंट करवा दीजिए। नगर परिषद बकहो के दौरान सफाई कर्मचारी अपनी बात रखने पहुंचे। बैठक के दौरान लालजय सिंह और इंजीनियर के द्वारा कहा गया, तुम लोग बाहर बैठो, बाद में बताते हैं। सफाई कर्मचारियों की पेमेंट 3 महीने से न मिलने से भूख की स्थिति पैदा होती जा रही है। अब सफाई कर्मचारी की सुनते हैं बातें। सफाई कर्मचारी का कहना ये है कि मेरे घर में खाने के लिए कुछ भी नहीं है, मुझे पैसों की सख्त जरूरत है। उसकी बात ना सुनते बाहर का दरवाजा दिखा दिया जाता है। नगर परिषद बकहो के अधिकारी अपना रौब दिखाते हुए बाहर निकाल देते हैं सफाई कर्मचारियों को। इंडियन टीवी न्यूज शहडोल से संवाददाता घनश्याम शर्मा की रिपोर्ट। मर रहे हैं भूखे प्यासे, क्या मतलब जीने से? 4 महीने हो रहा, पेमेंट नहीं हो रही। इससे अच्छा मरी जाना अच्छा है। मैं लगा लूंगा फांसी, चाहे मरूं चाहे जीऊं, लगा लूंगा। देख, जब पेमेंट नहीं करवा सकते, 4 महीने हो रहा, 4था महीने लगा है। पार्षद बन गए, उपाध्यक्ष बन गए, पार्षद बन गए, पेमेंट तो करवाए। सफाई कर्मचारी पेमेंट रुकना नहीं चाहिए। 14 महीने लगे हैं, पेमेंट हो जानी चाहिए। तन मन से कोरोना काल में सब चीज में काम किए हैं, कर्मचारी काम किए हैं पूरे। आधी रात को फोन आता है, गाय उठवाना हो तुरंत जाते हैं कर्मचारी। चाहे आज मरूं चाहे जीऊं, पेमेंट बता दे कब होनी है, इसलिए मैं रुका हूँ, जा रहा हूँ मैं अंदर बात करने। इंडियन टीवी न्यूज, देश का तेजी से बढ़ता न्यूज नेटवर्क।